हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू माय चैनल काफ़ी दिनों से इस प्रोडक्ट का इंतज़ार था जो फाइनली आज मैंने ले ही लिया है यह है नटराज की आटा चक्की अब मार्केट से आटा बेसन इवन मिलेट फ्लावर भी लाने की ज़रूरत नहीं जब भी मुझे इन चीज़ों की ज़रूरत होगी कुछ ही मिनटों पे ये घर पर ही बन जाएंगे तो जल्दी से इसके अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इसे ऑपरेट कैसे करना है ये भी मैं बताऊँगी तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से पैक होकर आया है चलिए फटाफट से इसे ओपन कर लेते हैं आटा चिक्की का लिड इसमें अलग से मिला है बाद में इसे अटैच कर लेंगे अमेजोन पर ये आटा चिक्की अराउंड 16,000 शो करता है पर सारे ऑफर अप्लाई करने के बाद ये मुझे पड़ा है साढ़े तेरह हज़ार के आसपास आटा चिक्की के साथ हमें क्या क्या मिला है चलिए देखते हैं इसमें ये बॉडी कवर आया है जब आटा चक्की यूज़ में ना हो तो इसे कवर करके रख सकते हैं यह आटा चक्की को डस्ट फ्री रखेगा और इसी के साथ हमें मिल जाती है ये मैनुअल बुक विद वारंटी कार्ड यू विल गेट द लाइफ टाइम वारंटी ऑन ग्राइंडिंग चेम्बर एंड फाइव ईयर वारंटी ऑन मेन मोटर ये वाला मॉडल बिना वैक्यूम क्लीनर के साथ आता है जो दूसरे मॉडल्स है जो वैक्यूम क्लीनर के साथ आते हैं उनमें टेन ईयर वारंटी मिल जाती है साथ ही मिलती है हमें सात तरह की जालियाँ जिसे हम ग्रेन्स और मसालों के एक्स्ट्रा फाइन पाउडर से लेकर कोर्स पाउडर तक रेडी कर सकते हैं यूज़ करने से पहले सभी जालियों को वॉश कर लें क्योंकि टच करने पर जालियाँ कुछ स्टिकी सी फील हो रही है सारी जालियाँ अलग अलग पर्पज़ के लिए है जैसे एक्स्ट्रा फाइन के लिए जाली नंबर जीरो जीरो सेमी फाइन के लिए जाली नंबर वन जितना मोटा हमें पीसना है उसके अकॉर्डिंग जाली यूज़ करनी है किस तरह के ग्रेन्स के लिए कौन सी जाली यूज करनी है ये मैनुअल बुक में और आटा चिक्की के लिड के अंदर भी लिखा हुआ है जिससे आटा चिक्की यूज करते वक्त हमें किसी भी तरह का कंफ्यूजन नहीं होगा आटा चिक्की का लिड अटैच करने में मुझे थोड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी इसलिए बैक साइड से स्क्रू को लूज करके मैं ये लिड अटैच कर रही हूँ तो इस तरह से ये लिड अटैच हो चुका है आप देख सकते हैं यहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है जैसे आटे के प्रकार अनाज के प्रकार जाली के प्रकार और उनके नंबर्स। अब आटा चक्की के कैबिनेट की तरफ चलते हैं बाहर की तरफ यहाँ एक सेफ्टी लॉक दिया हुआ है जब मशीन ऑन कंडीशन में है तब अगर हम गेट ओपन करते हैं तो मशीन ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है ये एक सेफ्टी फीचर भी है जैसे कोई छोटा बच्चा मशीन अचानक से खोल दे तो मशीन बंद हो जाएगी नीचे की तरफ मोड सेलेक्टर स्विच है ग्रीन पीसते वक्त हमें कितनी फाइननेस चाहिए उसके अकॉर्डिंग इसे सेट कर सकते हैं मैंने इसे नीचे की तरफ ही सेट करके रखा हुआ है यह है ग्राइंडिंग चैम्बर काफी हैवी ड्यूटी मटेरियल से बना हुआ है यहाँ पर ग्रीन के अकॉर्डिंग जाली फिक्स करके ग्राइंडिंग चैंबर को लॉक कर देंगे ये है एयर फिल्टर ग्राइंडिंग के समय इसे कंटेनर पर फिक्स करना होता है इसे फिक्स कैसे करना है ये मैं आपको आगे बताऊंगी इसी के साथ यहाँ पर स्टेनलेस स्टील का कंटेनर मिल जाता है कंटेनर पर रबर की रिंग लगी हुई है ताकि कि किसी तरह का लीकेज ना हो कंटेनर वॉश करते समय इसे निकाल कर अलग रखना है और साथ ही इसमें एक छोटी सी चीज है जो मुझे फ्यूज जैसी लग रही है और एक क्लीनिंग ब्रश मिल जाता है कैबिनेट के दोनों साइड्स में वेंटिलेशन बना हुआ है जो हीट डेवलप होती है ग्राइंडिंग के समय इस वेंटिलेशन के थ्रू बाहर निकल जाती है बैक साइड में कॉर्ड दिया हुआ है टू मीटर लॉन्ग ये कॉर्ड है जो कि सिक्सटीन एमपीयर प्लग के साथ आता है जो ए और माइक्रोवेव के पावर प्लग होते हैं उनमें इसको अटैच करना होता है साथ ही ऊपर की तरफ ये एग्जॉस्ट फैन दिया हुआ है जो मशीन को ग्राइंडिंग के समय ओवरहीटिंग से बचाता है तो चलिए अब इसे प्लग इन कर लेंगे अब मैं इसमें गेहूं पीस कर दिखा रही हूँ तो सबसे पहले कंटेनर पर ये एयर फिल्टर फिक्स कर लेंगे हैंडल को सामने की तरफ रखेंगे देन फिल्टर पर ये जो हुक्स बने हुए हैं इससे फिल्टर को फिक्स कर लेंगे फिल्टर की ओपनिंग सामने की तरफ होनी चाहिए कंटेनर को स्लाइड करते हुए फिल्टर को ग्राइंडर चेंबर के नीचे फिक्स कर लेंगे और फिल्टर लॉक लगाकर इसे सिक्योर कर लेंगे गेहूं पीसने के लिए इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं मुझे जो आटा चाहिए वो सेमी फाइन चाहिए इसके लिए मैं जाली नंबर वन यूज कर रही हूँ के के इसमें मैं जाली फिक्स कर रही हूँ एकदम स्मूथली जाली को स्लाइड करना है और ये जाली फिक्स हो चुकी है देन चेंबर को लॉक कर देंगे ये मैंने कैबिनेट के, के अंदर का सारा सेटअप कर लिया है अब बाहर से भी डोर को लॉक कर रही हूँ जैसे ही मैंने हॉपर में गेहूँ डाला मशीन ऑटोमेटिकली देखना चाह रही हूँ कि गेहूँ ठीक से पीस रहे हैं या फिर नहीं तो इसलिए मैं मेन स्विच से पावर ऑफ करके कैबिनेट खोलकर चेक कर रही हूँ गेहूँ एकदम परफेक्टली ग्राइंड हो रहे हैं जैसा मुझे चाहिए एक बार में हॉपर में हम 4 टू 4.5 पॉइंट फाइव के डाल सकते हैं गेहूँ थोड़े कम होने लगे तो हॉपर में और गेहूँ ऐड कर सकते हैं 4.5 पॉइंट फाइव गेहूँ पीसने में आटा चक्की ने अराउंड ट्वेंटी मिनट का समय लिया जो भी अनाज या फिर मसाले आप पीसना चाह रहे हैं तो पीसने से पहले उन्हें थोड़ी देर धूप में सुखा ले इससे ग्राइंडिंग अच्छी होती है ग्राइंडिंग कंप्लीट होने के बाद मशीन अपने आप बंद हो जाती है ग्राइंडिंग कंप्लीट होने के बाद 15 से 20 मिनट बाद मैं कैबिनेट को ओपन कर रही हूं ग्राइंडर चेंबर भी ठंडा हो चुका है एयर फिल्टर के साइड्स पर भी काफी आटा लगा रहता है हल्के-हल्के से झटक के इस पर से आटा निकाल लेना है मार्केट में जो आटा मिलता है उनमें से ऑलमोस्ट सारे फाइबर्स निकाल लिए जाते हैं पर ये आटा जो घर पे रेडी हुआ है वो बिल्कुल फ्रेश है सभी न्यूट्रिएंट्स इसमें प्रेजेंट है आटा चिक्की होने का ये बहुत बड़ा एडवांटेज है कि हम हमेशा फ्रेश आटा कंज्यूम करेंगे अब महीने दो महीने पुराना आटा रखने की जरूरत नहीं इस आटा चिक्की से मैंने बेसन और दलिया भी तैयार किया हुआ है वो वीडियोज भी मैं जल्दी ही शेयर करूंगी ग्राइंडिंग कंप्लीट होने के बाद कंटेनर को ग्राइंडर चेम्बर के नीचे रखकर क्लीन करेंगे जो आटा चेंबर में चिपका हुआ है डायरेक्टली कंटेनर में गिरेगा इससे कैबरेट भी ज्यादा गंदा नहीं होगा आटा चिक्की से रिलेटेड जो भी क्वेरीज है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करें और न्यू व्यूवर्स प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फॉर वॉचिंग